राजधानी दिल्ली की बात करी जाए, लगातार पोल्यूशन बढ़ते जा रहा है। दिल्ली सरकार अनेकों तरह से नियम लगाती हुई नजर आ रही है। वहीं बता दें, संजय गांधी ट्रांसपोर्ट नगर सैकड़ों के तादाद में ट्रक ड्राइवर परेशान हो रखे हैं। उनका कहना है कि जब हम लोग दिल्ली से बाहर जाने की बात करी जाए, वहां सुविधा ठीक है, जैसे दिल्ली में एंट्री होते हैं अब सरकार ने रोक लगा दी है, उसकी वजह से गाड़ी बाहर नहीं ले जा सकते। आखिर रीजन क्या है कि ट्रक जो चालक है उनका कहना है कि डीजल की गाड़ी को बैन लगा दिया है। उसको लेकर दिवाली के टाइम में घर परिवार को कैसे हम मेंटेनेंस करें और कैसे जा सके। दूसरा समस्या ये हो गया कि गाड़ी को छोड़कर जा नहीं सकते। उनका कहना है कि अगर हम जाने की कोशिश करें तो जा नहीं सकते, क्योंकि ऑनर का कहना है कि जहां पे आप हो तो गाड़ी लेके आना। बाकी ड्राइवर का कहना है कि गाड़ी अगर हम कहीं सी स्टेट में है तो गाड़ी को छोड़कर नहीं जा सकते। अब देखने वाली बात है, जो ड्राइवर हैं उनकी समस्या लगातार बढ़ती जा रही है। उनका कहना है कि जब दिल्ली सरकार कोई नियम लगाती है तो पहले मैसेज या कुछ देना चाहिए। बाकी दिल्ली सरकार लगातार इस मामले पे हमेशा देखा जाए, दिल्ली एनसीआर की बात करी जाए, हमेशा पॉल्यूशन बढ़ते जा रहा है, बाकी उस पर कोई रोक नहीं लगा पाती। वहीं ट्रक ड्राइवर का कहना है कि कई बार इस माध्यम से ट्रक ड्राइवर को जूझना पड़ता है, क्योंकि बड़ी गाड़ियों के लिए बैन लगा दी जाती है, बाकी छोटों गाड़ियों पे कोई भी बैन नहीं हो पाती है। संजय सिंह, दिल्ली। राजधानी दिल्ली में प्रदूषण लगातार बढ़ता जा रहा है, जिसको लेकर दिल्ली सरकार, एनजीटी और लगभग सभी विभाग चिंतित हैं और नए नए नियम भी बनाए जा रहे हैं। इन नियमों से कुछ लोगों को सुविधा तो कुछ को समस्याएं हो रही हैं। खासतौर पर दिल्ली में ग्रैब 4 लागू होने के बाद अब डीजल की ट्रकों की भी आवाज़ ही बंद हो गई। दिल्ली के संजय गांधी ट्रांसपोर्ट नगर पर सैकड़ों की संख्या में ट्रक खड़े हुए हैं, जो कि यहां माल लेकर आए थे और यहां फंस गए और अब दिल्ली से बाहर नहीं जा पा रहे हैं, क्योंकि नियम के तहत ग्राफ 4 में डीजल के ट्रक के दिल्ली की सड़कों पर नहीं चल सकती, जिसके चलते ट्रक चालक भी अब दिल्ली में ही फंस गए हैं और संजय गांधी ट्रांसपोर्ट नगर में ही कई रातें गुजारने को मजबूर हैं। उनका कहना है कि गाड़ियों की आवाज़ आई बंद करने के बाद से ही उन्हें काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। खाने से लेकर परिवार से मिलने तक की दिक्कत हो रही है। ट्रक मालिक का कहना है कि ट्रक छोड़कर कहीं भी मत जाना, वहीं परिवार बोलता है कि ट्रक वहीं छोड़कर घर वापस आ जाओ। क्या नाम है सर? रजनीश। रजनीश जी, कौन सी गाड़ी चलाते हैं आप? मैं ट्रक चलाता हूँ। कहाँ से कहाँ तक चलते हैं? ये कलकत्ता, जम्मू, गुवाहाटी। अच्छा, अब सर दिल्ली में डीजल गाड़ी बंद कर दी, कितनी समस्या झेलना पड़ा? सर दिल्ली में गाड़ी बंद होने से समस्या तो बहुत है। अब जैसे कि अभी हम गाड़ी लेके इधर से जाएं, कहाँ जाएं, यहाँ फंस गए दिल्ली में। दिल्ली से जा नहीं सकते हैं यहाँ से गाड़ी लेके। अब मालिक ऐसे तो वो बोल नहीं देगा कि गाड़ी खड़ी कर दो, चाहे कहीं से ले जाओ, तो दिक्कत ही दिक्कत है हमारे सामने बहुत। अब कैसे निकले यहाँ से? देखा जाए सर, त्योहार के टाइम है, अब इस तरह से आप लोग आगे फंस गए, अब कैसे मेंटेनेंस कर रहे हैं? खाने पीने के लिए बात करी जाए या परिवार से किसी भी बात को संपर्क करने के लिए कैसे? तो मैं घर वाले तो बोलते हैं कि खड़ी करके आ जाओ, मालिक को बोलते हैं कि मतलब गाड़ी कहाँ खड़ी करें, तो मालिक बोलते हैं कि ऐसे कैसे खड़ी करके चले आओगे, खुलेगा 1-2 दिन में खुल जाएगा, थोड़ा वेट करो आप। अच्छा, तो इस चक्कर में खाना पीना भी ऐसे ही है, कोई आ जाता है जैसे कि बेचने वाले आ जाते हैं खाना पीना, तो उनसे ले लेते हैं। तो दिक्कत तो बहुत है, पानी की समस्या सबसे ज़्यादा, खाने पीने के पानी की दिक्कत बढ़ी, बहुत कुछ है, बहुत दिक्कत आ रही है सर। क्या लग रहा है कि अब जिस तरह से आप लोगों की समस्या बढ़ रही है, क्या ये जल्द निवारण होना चाहिए या और बढ़ती जाएगी इस तरह से? सर ये तो हमारे लिए आम बात हो गई है। यहाँ कहीं पे भी देखो, वहाँ सारी परेशानियाँ ट्रक ड्राइवरों के लिए आती हैं और ट्रक ड्राइवर ही हमको परेशान करते हैं। कैसे पुलिस वाले तो वैसे रोड पे कहीं पे कोई नेता भी जा रहा है तो रोड में साइड में लगवा देते हैं। जगह जगह ट्रक वालों को दिक्कत ज़्यादा होती है, सबसे ज़्यादा। हाँ, सबसे ज़्यादा ट्रक वालों को होती है। कोई सरकार से कोई भी उनके लिए ये नहीं कि हाँ कोई सुविधा हो, वो कुछ नहीं है। क्या नाम है? सुंदर। सुंदर जी, आप कहाँ से कहाँ तक गाड़ी चलाते हैं? दिल्ली, जम्मू, कलकत्ता। अच्छा जी, कितनी समस्या हो रही थी जब आप लोग यहाँ आ गए? अब दिल्ली में डीजल की गाड़ी नहीं चलाई जा रही, अब कितनी समस्या होगी आप लोग? समस्या ये पूरी समस्या है। क्या क्या समस्या आ रही है? गाड़ी नहीं अंदर आने दे रहे, डीजल वाली गाड़ी नहीं दे रहे। अच्छा, अब खाने पीने की बात करी जाए, कैसे मेंटेनेंस कर रहे हैं? खाना पीना नहीं होती है। क्या लग रहा है त्योहार के टाइम में अब
कैसे आप लोग जा पाएंगे? जब यहाँ आ गए तो कैसे जा पाएंगे? गाड़ी छोड़ के जाना होगा। गाड़ी छोड़ के चलेगा। क्या इसके लेकर मालिक कुछ बात होती होती? मालिक कुछ भी बोले भाई, यहाँ भूखा तो रहना है, जाना ही घर। अच्छा, घर जाना ही है। हाँ।